हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है शफी मोहम्मद, तो आप लोग देख रहे हैं शफी मोहम्मद यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है गेमिंग लवर्स के लिए, क्योंकि आज की वीडियो में आप लोग के लाया हूँ कि अंडर 20,000 रुपीज़ में एक बजट बिल्ड पीसी, जिस पे आप तकरीबन 1080p मीडियम सेटिंग्स पे बहुत ही हाई लेवल की गेमिंग्स खेल सकते हैं अराउंड 40-45 FPS पर। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे, साथ ही साथ मेरे इस वीडियो को लाइक भी कर दे। तो बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपने प्रोसेसर की तरफ। जो हम प्रोसेसर लेंगे, जो इसको पाकिस्तान में आजकल ज़्यादातर गेमिंग के लिए यूज़ किया जाता है, वो आप सबको पता है, वो है Core i3। तो हम Core i3 के सेकंड जनरेशन पे जाएंगे, क्योंकि Core i3 सेकंड जनरेशन इतनी कॉस्टली नहीं है, जो आपको इतनी महंगी नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी आपको गेमिंग में अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई देगी, अच्छी परफॉर्मेंस देगी। तो Core i3 सेकंड जनरेशन के साथ हम लेंगे 8GB रैम DDR3। अगर आपको DDR3 नहीं मिलती तो कोई बात नहीं, आप DDR2 भी ले सकते हैं। DDR2 पे भी गेमिंग हो सकती है, ऐसी बात नहीं कि उस पर नहीं होगी, लेकिन जो DDR3 की परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा अच्छी है। लेकिन आजकल पाकिस्तानी मार्केट में DDR3 भी बहुत ही ईजिली मिल ही जाता है। तो उसके साथ हम लेंगे 500GB की हार्ड डिस्क। अगर आपके पास ज़्यादा बजट है तो आप 1 TB की भी ले सकते हैं, लेकिन अभी 500GB की हम लगा रहे हैं। बाद में अगर आप चाहें तो आप ज़्यादा लगा सकते हैं। तो 500GB भी इनफ होती है गेमिंग के लिए, क्योंकि बहुत सी गेम्स आप इस पर इतना स्पेस है कि आप बहुत सी गेम इसमें डाल सकते हैं। तो उसके साथ जो आपको नॉर्मल गेसिंग में आपके साथ जो मिलेगी, आपको पावर सप्लाई जो मिलेगी, वो होंगी 350 वोट्स की नॉर्मल पावर सप्लाई आपको मिलेगी, जो आपको अराउंड पाकिस्तानी मार्केट्स में आपको अराउंड 10,000 to 11,000 तक पड़ ही जाएगा। मतलब नॉर्मल 10,000 तक डिपेंड्स करता है, आपको पड़ ही जाएगा। लेकिन डिपेंड करता है दुकानदार पे कि वो आपको कितना लूटना चाहता है और कितना लूटना नहीं चाहता। कोई दुकानदार आपको 12-13 हज़ार भी बोल सकता है आपको नया देख के, लेकिन आपको शॉप चेंज करते रहना है। ऐसा नहीं कि आप पहली दुकान को आपने जाके ही बोल दिया कि मुझे सारी चीज़ें चाहिए 12,000 तक या 10,000 तक। वो आपको 12-10 हज़ार भी बोल सकता है, ज़्यादा ही बोल सकता है। ऐसा नहीं होता। अगर वो आपको ज़्यादा बोले तो आप शॉप चेंज करें, क्योंकि इतनी बड़ी मार्केट है, आपको कहीं भी कहाँ क्या पता, आपको कहीं 9-10 हज़ार या 10 हज़ार से कम भी पड़ सकता है। 9-9.5 हज़ार तक अगर आपको प्रोसेसर मिल जाए तो वो आपके लिए अच्छा ही होगी। वो पैसे आपकी जेब में बचेंगे। तो मतलब पूरी मार्केट घूम के फिर चेक किया करें। तो ठीक है, ये हमें पड़ जाता है अराउंड प्रोसेसर, रैम और हार्ड डिस्क जो हमें मिलेगी ये अराउंड 10,000 तक पड़ ही जाएगी। तो इसके साथ अब हमें एक ऐसा ग्राफिक कार्ड ढूंढना है जो हमारे पावर सप्लाई को भी सपोर्ट करता हो, जिसके साथ कोई 6 पिन कनेक्टर ना लगे, और जो मतलब अराउंड 10,000 के अंदर पड़ ही जाए। तो जिसके साथ दो ग्राफिक कार्ड मैंने ढूंढे हैं। एक है GT 1030 2GB DDR5 वाला, और दूसरा है GTX 1050 Ti 2GB DDR5। तो दोनों ग्राफिक कार्ड के बारे में तो आपने सुना ही होगा। दोनों ग्राफिक कार्ड काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस के। GT 1030 जो है GT 750 Ti के लगभग करीब है, लेकिन 750 Ti GT 1030 से बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देता है। यकीन माने, वो आपको 1030 से ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगा, क्योंकि 750 Ti आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगा, क्योंकि वो आपको 1080p मीडियम सेटिंग से बहुत ही अच्छी गेमिंग अराउंड 40 प्लस FPS पे आपको गेमिंग करा सकते हैं। लेकिन 1030 उसके बराबर ही है, सिर्फ 2-3 FPS का फ़र्क है, इतना नहीं। लेकिन फिर भी मेरे अंदर अगर आप मुझसे पूछे तो मैं आपको कहूँगा आप 750 Ti ले लें, क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस 1030 से ज़्यादा अच्छी होगी। तो आपको 750 Ti भी अराउंड पाकिस्तानी मार्केट में 10 to 9,000 अराउंड 10,000 के बीच के अंदर ही पड़ जाएगा। तो मतलब टोटल जो हमारा बजट होगा 20,000, मतलब हमारा 20,000 के अंडर ही सारा काम हो गया। हमें 20,000 से ऊपर कोई पैसे पे नहीं करने पड़े। क्या पता आपके जेब में 500 हज़ार तक या 1,000 रुपये तक की बच जाए, 19,000 तक ये बजट हो सकता है। मतलब अंडर 20,000 तक हमने PC बिल्ड कर लिया। तो मतलब ये आपको 1080p मीडियम सेटिंग्स पे बहुत ही अच्छी गेमिंग करवा सकता है। यकीन माने, आप भी अगर जिस बंदे को 20,000 में PC बनवाना है तो आप यही बनवाएं, Core i3 सेकंड जनरेशन विद 8GB रैम 500GB हार्ड डिस्क। उसके साथ साथ आपको नॉर्मल 350 वोट्स की पावर सप्लाई भी मिलेगी, और उसके साथ साथ जो ग्राफिक कार्ड GTX 750 Ti लगाएं, क्योंकि आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। 2GB DDR5 वाला, वो आपको ऑलवेज DDR5 आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा 20,000 के अंडर बजट बिल्ड PC। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कर दो, साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद कीजिएगा।